60-70% लोगों के साथ प्रॉब्लम है कि उनको स्नोरिंग होती है, खर्राटे आते हैं, जिससे घर भी बहुत डिस्टर्ब हो जाता है और जो आपका स्लीपिंग पार्टनर है वो बहुत डिस्टर्बेंस होती है, लोग सो नहीं पाते। इवन उस रूम में भी लोग नहीं सो पाते, इतने साउंड, इतने लाउड साउंड के खर्राटे लोगों को आते हैं। बल्कि थ्रोट टिश्यूज इसका रीज़न है, और युवावला हमारे जो टंग के ऊपर एक नोब होती है उन पे, और टंग रात को सोते में ये टंग पीछे की तरफ बेंड हो जाती है, जिसकी वजह से ऑब्स्ट्रक्टिव एयरवे हो जाता है। जब रास्ता ब्लॉक हो जाता है सांस लेने का तो खर्राटे शुरू हो जाते हैं। ये कोई डिजीज़ नहीं है, ये डिसऑर्डर है। थोड़ी सी एक्सरसाइज करने और अपनी स्लीपिंग पैटर्न को चेंज करने से इसमें बहुत फ़ायदा होता है। सुपाइन पोजीशन में लेटना बिल्कुल इसमें नुकसान करता है और इससे स्नोरिंग और बढ़ती है। फ्लैट बिल्कुल सीधा नहीं लेटना चाहिए, हमें राइट या लेफ्ट करवट से साइड लाइन से सोना चाहिए, जिसमें स्नोरिंग में हमारी जो टंग है वो सही से पीछे बैंड नहीं होगी और हमारा युवावला जो है वो पीछे बैंड नहीं होगा।